Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट अवपातर रूप नेला लघुचाप एपटे गोटे पर गोटे सजे हुई आसूची लघुचाप केउटा नेब बात्या रूप बढ़ुछि भय पाखे आसूची अक्टोबर एपटे बात्या पई उपखंड प्रशासन प्रस्तुत तबे जानिबा पाणीपाग को नहीं डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेबे भंजनगर जलभंडारू छड़ागला पानी संभाव्य बात्या पई उपखंड प्रशासन प्रस्तुत गंजाम जिला भंजनगर उपखंड प्रशासन संभाव्य बात्या को मुकाबला करिया पई आवश्यक प्रस्तुति चलाइछे बन्या परिस्थिति हेले लोकों को किभली सुरक्षित स्थान को नहीं रखाजिबो से नै स्थान चिन्हट होइछे ओड्राफ टीम मध्य विभिन्न स्थान रे मुतयन होई रहिछन्ते भंजनगर उपजिलापाल उमाशंकर बेहरा शुक्रवार राति रे विभिन्न बात्या आश्रयस्थली परिदर्शन करी प्रस्तुतिर समीक्षा करथिले एही समय तहसीलदार अभिष्पा पटनायक अतिरिक्त तहसीलदार अविनाश महार प्रमुख उपस्थित रहिथिले अपरपके भंजनगर जलसंपद विभाग मुख्य सबु प्रकार प्रस्तुति को मुकाबला करिया पई प्रस्तुत होइछे अन्यपटे भंजनगर जलभंडारू आज को 3 दिन हेब बड़का पानी छड़ा जाइछे भंजनगर जलभंडार रे 85% सेपरी डह जलभंडार रे 90% सोरुड़े 90% एवं बाघुआरे 90% पानी रखी बड़का पानी निष्कासन करने विभाग उच्च कर्तृपक्ष निर्देश देते तेणु भंजनगर जलभंडारू पानी छड़ा जाउथबा बेले बड़का पानी छाड़िया परे शनिवार 90% रही सोरुड़े 98.5% पानी मौजूद अच्छे सेठार परिस्थिति को देखि पानी छाड़ा योजना अच्छे बाघुआरे मात्र 39% पानी मौजूद अच्छे तेणु सेठार पानी आउ छाड़ा योजना बर्तमान नहीं आवश्यक वर्षा नथिबा जोगु भंजनगर जलभंडार आज को 5 वर्ष हेब 100% पानी मौजूद नथिला तेणु आवश्यक स्थले मुख्य फाटक बाटे जहाँ किछि पानी छड़ा जाइथिला तेणु 2020 मसीहा जुलाई मासरू स्पिलवे बाटरे पानी छड़ा जाउ नथिला बर्तमान पानी 92% रहिथवा जोगो स्पिलवे बाटे पानी छड़ा जाउछे किंतु लोके केतेक स्थान रे केनाल नदी आड़ीबंध जबरदखल करि रखिछन्ते तेणु अनेक स्थान नदी आड़ीबंधी मरामती में समस्या रही है विभाग पक्षर जबरदखलकारी को उच्छेद पर पदक्षेप नियाଯାଇଛି एने जलसंपद विभाग जड़े अधिकारी एठारे कहते जो जबरदखल समस्या रही सेठारे उच्छेद पर पदक्षेप नियाଯାଉଛି सेपटे पुणी आसुछि लघुचाप पुणी आउ एक बात्या आशंका पवन बेग सांगक वर्षार परिमाण में बेहाल हेब ओडिशा अक्टोबर में बढ़ुची बात्या भय एथर दशहर भिजिबे माँ 1 तारिख छेचिब प्रबल वर्षा सतर्क कला पाणीपाग विभाग एवर्ष दुर्गा पूजा पड़ब फेका कारण पार्वण को फेका करने को आसूची पुणी एक लघुचाप अक्टोबर 1 तारिख राज्य में लघुचाप नहीं सतर्कता जहाँकि आंचलिक पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी होइछे 30 तारिख उत्तर अंडमान सागर नूतन घूर्णिबलय प्रवेश करने को जाउछे यार प्रभाव में उत्तर पार्श्ववर्ती केन्द्रीय बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेब 1 तारिख में माँ नवमी पूजा रही प्रायतः अष्टमी ठारू लोकों मंडप बुला आरंभ होता बेले वर्षा जोगु बुलाबुली में बाधा सृष्टि होवार आशंका रही जहाँफल भक्त माँ दर्शन ठीक भाव करें कहुଯାଇଛି एपटे हीराकुद डैम बंद है आउ 4टी गेट बर्तमान 6टी गेट दे होउछि बन्या जल निष्कासन हीराकुद में 20टी गेट दे जल निष्कासन बेले गतकाली 4टी एवं मध्याह्न 6टी गेट बंद कर जानवाक मिली परवर्ती समय अपराह्न में आउ 4टी गेट बंद कर दी जाइए एपटे सारा राज्य में बिजुली घड़घड़ी नहीं येलो वार्निंग जारी होइछे तेज आज राज्यर किसी स्थान में हाल्कार मध्यम धरण वर्षा हेबाक रही बेले किसी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा काछिब ओडिशार बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम और गजपति जिला को प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग वर्षा समय 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना रही और पवन झटका 60 ରୁ 70 डेईपारे बोली किसी स्थान में कहुଯାଇଛି अक्टोबर 4 पर्यंत राज्य में वर्षा जारी रही से